देखो कितना सारा मैंने काट दिया है बालों को। अभी मैंने स्ट्रिमर और कोम ले लिया है। अभी माँ मेरा थोड़ा हेयर कट कर। तो गुड मॉर्निंग सभी को, और सबसे पहले वेलकम बैक टू माय चैनल मामास ब्लॉग। गाइस आज देखो मैं अपना ब्लॉग अपने खेत से शुरू कर रही हूँ और आप लोगों को दिखाना है, कुछ बहुत दिनों से नहीं दिखाया है। आज का ब्लॉग पूरा एंड तक ज़रूर देखना गाइस। और चलो मैं दिखाती हूँ। मेरा खेत का हालत अभी बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब हो गया है, घास उग गया है, तो अभी उसको क्लीन नहीं कर रहे थे हम लोग। कुछ दिनों से टाइम नहीं मिल रहा था, तो सोचा आज क्लीन करूँ। और एक दिन में पूरा नहीं कर पाऊँगी, तो मतलब एक दिन 2 दिन 3 दिन मैंने ऐसा क्लियर कर दूँगी गाइस। उसके साथ बहुत तेज़ गर्मी भी है। देखो मेरा फेस का हालत, आप सोच रहे हो कि मैंने अपना चेहरा धोया है, लेकिन नहीं है गाइस, ये पूरा पसीना है। देखो पूरा बहुत ज़्यादा गर्मी है अभी, आप पता नहीं अचानक से इतना तेज़ गर्मी है। और गाइस देखो मेरे पीछे मेरा सब्जियों के खेत में पूरा घास घास ही है। चलो मैं दिखाती हूँ सबसे पहले आपको मेरा खेत दिखाती हूँ। आप लोगों को तुलसी के पेड़ पौधों से, देखो ये है तुलसी मैया, वो नीचे गिर गए हैं तो उनको भी ठीक करना है। देखो गाइस देखो उनको बांध के रखना पड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा। हाँ देखो हो गया है। और उसके बाद देखो यहाँ पे जो मैंने साग लगाया था वो साग तो निकल गया है। देखो इतना बड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन उसके अंदर देखो कितना ज़्यादा घास है गाइस। और यहाँ पे है जो बैंगन का पौधा, देखो इसमें आज मैंने गोबर दिया है। ये वाला भी बैंगन देखो इसमें भी गोबर दिया है। और ये दूसरा वाला साग जो हम लोग खाते थे गाइस। और इसमें क्या हुआ गाइस, देखो इसका मतलब कुछ दिन से पानी भी नहीं दे रही थी, और देखो पूरा सूख गया है मिट्टी, तो सोचा आज पानी भी दूंगी। और देखो ये वाला इतना बड़ा बड़ा हुआ है। फिर देखो मैंने यहाँ पे गोबर रखा है देने के लिए अपनी सब्जियों में। फिर देखो यहाँ पे भी और एक बैंगन है, उसमें भी गोबर दिया है। और ये टमाटर जो आप लोगों को दिखाया था बहुत छोटा था, अभी देखो ये टमाटर देखो गाइस, यहाँ पे टमाटर निकला है और यहाँ पे भी टमाटर निकला है। देखो यहाँ पे एक खराब हो गया है, पता नहीं क्यों। ये है टमाटर, देखो ये भी बहुत लंबा हो गया है। वो देखो अंदर भी है टमाटर और यहाँ पे भी है टमाटर। देखो गाइस टमाटर। गाइस यहाँ पे तुरई जो वो तो ख़राब हो रहा है, एक भी तुरई खाने लायक नहीं था, पूरा ख़राब हो रहा था। और देखो यहाँ पे भी बीच में बहुत ज़्यादा घास है। देखो गाइस देखो पूरा हालत खेत का पूरा बिगड़ गया है। देखो आज मैंने सुबह सुबह इतना सारा साफ़ किया है, बाकी भी साफ़ करूँगी। बहुत ज़्यादा मेहनत लग रहा है क्योंकि गर्मी भी बहुत तेज़ है। फिर आता है यहाँ पे और एक बैंगन, देखो गाइस यहाँ पे भी मैंने गोबर दिया है। और देखो यहाँ पे भी ये वाला बैंगन में गोबर नहीं दिया है क्योंकि इधर साफ़ करना है, साफ़ करने के बाद देंगे गोबर। देखो मेरा जो तुरई का सब्ज़ी है वो देखो पूरा ख़राब हो गया है, पेड़ बहुत ज़्यादा ख़राब है। देखो पूरा मतलब कैसा हो गया, देखो आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे देखो जब मैंने पहले आपको टूर किया था यहाँ पे घास नहीं था, देखो अब बहुत ज़्यादा घास हो गया है। और यहाँ पे देखो ये फूल का पौधा, और यहाँ पे देखो देखो गाइस यहाँ पे थोड़ा मतलब अच्छा है क्योंकि यहाँ पे गोबर दिया है और यहाँ पे पानी देते रहते हैं, तो मतलब ये वाला थोड़ा अच्छा है, लेकिन ख़राब हो जाएगा पता नहीं। और यहाँ पे धनिया का वो अभी इतना बड़ा है, उसके बीच में टमाटर, हाँ टमाटर का ही है। और यहाँ पे लगाया था बैंगन, लेकिन वो तो नहीं है, मर गया है। और यहाँ पे देखो अंदर आने के बाद मेरा हालत देखो पूरा गाइस, ऐसा लग रहा है कि मैं नहा के आई हूँ, लेकिन पूरा पसीना है। देखो गाइस कैसा हालत हो गया है, बहुत तेज़ गर्मी है, पता नहीं गाइस इतना गर्मी क्यों, पूरा पागल हो रहे हैं हम लोग। और यहाँ पे देखो मेरे ऊपर ये जामुन है, तो जामुन अभी मतलब फूल आया है, फूल के बाद बीज आएगा, बीज आने के बाद जामुन बड़ा हो जाएगा, तब खाएंगे। और बहुत सारा आया है, आप लोगों को दिखाऊंगी जब ये बड़ा बड़ा खाने लायक हो जाएगा तब।
तो गाइस चलो चलते हैं, मैं इधर का काम निपटा लेती हूँ। निपटाने के बाद फिर से आपको दिखाऊंगी। और हाँ गाइस, आज पानी दूंगी, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो गाइस मिलते हैं कुछ टाइम के बाद। तो मेरा तो नहाना भी हो गया, खाना भी हो गया, और मतलब बहुत तेज़ गर्मी है इसलिए ब्लॉग बनाने के लिए भी अच्छा नहीं लगता है। और अभी अभी खाना खाई हूँ, अभी बज रहा है 4। तो गाइस अभी भी धूप है, तो अभी और आधा घंटा 1 घंटे के बाद पानी दूंगी सब्जियों में, तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ज़रूर। गाइस मतलब क्या ही बोलूँ, इतना ज़्यादा गर्मी है, अच्छा भी नहीं लगता है ब्लॉग बनाने के लिए, लेकिन क्या करूँ, बनाना पड़ता है। और आप लोग सपोर्ट करो मुझे ऐसे ही, तो जल्दी से जल्दी मेरा चैनल मोनेटाइजेशन हो जाएगा गाइस। तो गाइस मिलते हैं कुछ टाइम के बाद। अभी मैंने स्ट्रीमर और कोम ले लिया है, अभी माँ मेरा थोड़ा हेयर कट करके देंगे थोड़ा सा। इतना सारा मैंने काट दिया है बाल को, और मेरा बाल का लेंथ इतना भी अच्छा नहीं है, इसलिए देखो मैंने कट किया है। तो अभी इसको फेंकने जाऊंगी, तो फेंकने के बाद मिलते हैं आप लोगों से। गाइस देख सकते हो मेरा हालत पूरा ख़राब हो गया है पानी देख के। और मैंने देखो जो हेयर कट किया है, तो गाइस बहुत तेज़ गर्मी, मतलब बहुत तेज़ मेरा हालत देखो पूरा ख़राब है। और गाइस आज का ब्लॉग में मतलब इतना ही है, और कुछ ऐड नहीं करूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। वैसे तो जाना भी नहीं है कहीं पे भी। और गाइस एक बात बोलना है आप लोगों से, बहुत तेज़ गर्मी लग रहा है, कैसे बोलूँ गाइस। तो गाइस मेरा जो ब्लॉग वीडियो है उसमें व्यूज़ बहुत कम आता है, और जो शॉर्ट्स है उसमें बहुत मतलब ज़्यादा ही व्यूज़ आता है। तो गाइस प्लीज़ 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 वॉच माय ब्लॉग, जिसकी वजह से मेरा जो क्राइटेरिया है यूट्यूब का वॉच टाइम वो कंप्लीट हो जाएगा। तो प्लीज़ प्लीज़ गाइस वॉच करो मेरा ब्लॉग्स। तो गाइस अगर आज का ब्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा तो कमेंट में बोलो, और मुझे क्या इम्प्रूव करना चाहिए वो भी कमेंट में बोलना। तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। बाय बाय गाइस।